नमस्कार, प्रणाम। मैं आलोक कुमार आज आप लोगों के बीच, और हमारे राइट साइड बैठे हमारे माननीय बड़े भैया मनोज भैया, मेरे बगल में बैठे हैं बहुत अच्छे सिंगर गायक और हमारे रुपेश मिश्रा जी। और अभी अभी मैं स्टूडियो में हूँ, देख ही रहे होंगे, सब तामझाम है, सब लगा हुआ। और अभी मैं एक बहुत ही अच्छा गाना गाया हूँ, ना वो भोजपुरी है ना तो हिंदी है, ये गाना है मैथिली फिल्म है, मैथिली गाना है, सॉरी। बहुत ही अच्छा गाना है ये, और जो भी बिहार में जो चल रहा है अभी, और एक संस्कार जो बिहार का जो संस्कार अपनी माटी है, उस आधारित भी हम लोग लिखे हैं। खुद राइटर हैं ये, बहुत अच्छी संगीतकार लिरिक्स भी है हैं और संगीतकार भी हैं। तो बहुत ही अच्छा लगा। तो बहुत ही जल्द आप लोगों के बीच में ये गाना आने वाला है। धन्यवाद। और चैनल का नाम है मैथिली गीतमाला, जो हमारे झा जी का है, मनोज कुमार झा, और प्यार से इनको लोग मन्नू भी कहते हैं, ये मन्नू जी के नाम से भी जाने जाते हैं। और इन्होंने इतना प्यारा गाना बनाया, और हमारे आलोक भाई ने जो गाया है, चार चांद लगा दिया गाने में। मुझे भी एक गाना गाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है, झा जी ने मेरा भी सिलेक्शन किया है गाने के लिए। तो मैंने जो गाया वो मिथिला का वर्णन है, और इन्होंने जो गाया वो एक गाना ऐसा है, जैसे आजकल बिहार में काफी लोग हैं जो तंबाकू का सेवन ज्यादातर कर रहे हैं, स्मोकिंग कर रहे हैं, स्मोकिंग कर रहे हैं। और लास्टली उनका ये होता है कि दे डाई। तो तंबाकू के चीज को रोकने के लिए कि आप तंबाकू ना खाएं, ये मेन सब्जेक्ट है हमारे झा जी का। आप लोग भी यदि तंबाकू का सेवन करते हैं तो कृपया ना करें, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक है। बाकी आप जब झा जी का गाना सुनेंगे, झा जी का लिखित, इनके द्वारा संगीत दिया और हमारे आलोक जी के आवाज़ में, तो आप खुद ही समझ जाएंगे गाने का भाव क्या है। और आप लोग इस गाने को सुनते ही हम इस तो चैनल को सब्सक्राइब करें, मैथिली गीत माला जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसमें आपको वैरायटी वैरायटी के गाने मिलेंगे। बाकी झा जी, आप भी कुछ दो शब्द अपने दर्शकों को कहें। प्रणाम, हम मनोज मदन झा मन्नू अपने सबक समक्ष बेर बेर आयल छी, एलहुँ हँ यूट्यूब चैनलके माध्यमसँ। अखन आलोक भाई एकटा बहुत सुन्दर गाना गेला हँ, हिनकर आवाजमे ओहि गानामे चार चाँद लागि गेलै। अहाँ सबसँ निवेदन करब जे हमर चैनल मैथिली गीत मालाके सब्सक्राइब करू। अबैवला दिनमे बहुत सारा नव नव गीत और एहन गीत जे सब सङ्गे बैस कऽ ओकरा सुनि सकै छी, और ओहिमे कोनो तरहके जे छै से अथी नहि छै, और बहुत नीक लागत। तैँ हम आब समाप्त करै छी। अहाँ सब हमर चैनलके सब्सक्राइब करू। मैथिली और गीत अबैवला माला। हाँ, मैथिली गीत माला, मैथिली गीत माला, मालामे MAALA छै, ई याद राखब। नमस्कार, धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद।